toss. Friendly. Listen to the crowd. Off the mark with the boundary. Siraj. What a catch! Left delivery is that Manchadeja. India are off to the perfect start in the final. देखता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ. Big cells. Give it. Straight across it. हेलो. Down now for Sri Lanka. हाँ अभी कराता हूँ मैं. Well, the finger went up so quickly. अमान भाई का कॉल है. उसको बोल बाद में कॉल करें. Straight away. हाँ वो बाद में बात करेंगे. अच्छा डन. मैच शुरू हो गया. बेट डिसाइड कर ले. हाँ ठीक है. Decision there. अबे ये गांडू फोन क्यों नहीं उठा रहे? The finger goes up again. लौंडिया बाजी में लगा होगा ये भी. So this may go all the way. Even the bowler's chasing it. The bowler is उठा ले. chasing it. Can he get there? Thank you. Hey, hi. Yeah, I know. Yeah. Okay, I'm coming. Come on, man up. Go and talk to her. सर बिल. अरे बिल यार बाद में ले लियो. सर लास्ट टाइम भी नहीं दिया. अरे तेरे बिल की तो सर कितना हुआ? 300. थैंक यू सर. अरे साइड में हो यार. हाँ बोल. हेलो. अबे कहाँ है तू? मैच शुरू हो गया यहाँ पे. अरे वैसे भी तो तू हारने वाला है. अबे चुप कर जा मनुष. इतने दिनों से सूखा पड़ा हुआ है. आज तो कमाने के दिन है. हाँ मरमत फोन रख. आ रहा हूँ. लोकेशन डाल. सुनता भी नहीं है ये.
And Asalanka goes first ball. Sarash is on a hat trick. और भाई आज कितने हारने का इरादा है? ए चुप कर चुतिए, अभी तो लगाया भी नहीं है। अच्छा बता किस पे लगा रहा है? भाई चिराग क्या तोड़ रहा है भाई, मेडिन पे मेडिन, विकेट पे विकेट। अच्छा। अभी ना हैट्रिक का चांस है, मैं तो उसी पे लगा रहा हूँ सारे पैसे। राजू वो चिराग के हैट्रिक में एक 10,000 ना। एक मिनट अरे क्या हुआ, कहाँ ले जा रहा है? इधर आ जरा। साले 500,000 तक तो ठीक है, तेरे पास ये 10,000 रुपए कहाँ से आए? वो मैंने एक दोस्त से उधार लिए थे। दोस्त? हाँ। इधर देख, तेरा वो दोस्त मैं हूँ, मेरे पास तो नहीं है। सच बता। वो बापू ने बिजली का बिल भरने के लिए। अबे तेरा दिमाग खराब। अबे भाई आराम से। दिमाग खराब हो रहा है तेरा? ए तुझे नहीं पता इसके बारे में, लोहा गर्म है पे हथौड़ा मारना है अभी बस। हथौड़ा मारना है? हाँ। इतना इस चक्कर की वजह से तेरा बाप तेरी और मेरी दोनों की गांड पे हथौड़ा मारेगा। तू समझ ही नहीं रहे भाई। तनु ने बोला है उसको मैं अरमानी का बैग जब तक नहीं दिलाऊंगा हम एक नहीं हो पाएंगे। एक नहीं हो पाएंगे? हाँ। इधर आ, तेरे खूने के चक्कर में तुम लोग 3 हो जाओगे, फिर रहना अपनी टॉक्सिक तनु के साथ। और वो तनु में कोई करीना कपूर नहीं जिसको अरमानी का बैग दे रहा है, चूतिए। भाई करीना अरमानी में मान जाएगी। माता ए तुम दोनों, ए तूने रे रुक, क्या चल रहा है तुम दोनों का? कुछ नहीं भाई। टाइम खोटी करने का नहीं, टाइम खोटी करने का नहीं। क्या तेरे बाप का घर नहीं है? लगाना है लगाओ वरना निकलो। कॉल खत्म करने तक का टाइम हाँ दे भाई, रहा लगा रहे हूँ। हैं। बोल रहे शकील, क्या हुआ, पैसा नहीं दिया? अल्लाह में हाथ डालकर पैसा निकाल। अबे बात सुन, बहुत बड़ा रिस्क है, मत ले। भाई अभी अगर रिस्क नहीं लिया तो जिंदगी भर वही किराए के घर में बिना एसी के मर जाएंगे। अबे चूतिया, अगर पैसे हार गए ना तो एसी छोड़ पंखा भी नसीब नहीं होगा। क्या रे संटा बंटा, क्या डिसाइड किया दोनों ने? हाँ लगा रहे क्या किसको लगाएगा? वो हैट्रिक के चिराग पे। क्या? वो चिराग के हैट्रिक पे एक 10,000 राजू देख दोनों को जी भाई। लगा रहे ठीक, वरना गार्ड पे लात मार बाहर निकाल दोनों को। ठीक है भाई। जल्दी। हैट्रिक या रन? हैट्रिक भाई, हैट्रिक पे लगा दो। अरे सोच ले अब भी। भाई अभी पीछे नहीं हट सकते, अभी पीछे तो बहुत पीटेंगे ये लोग। लगा दूं? हाँ हैट्रिक पे लगा दो। ठीक भाई। है। अच्छा खेल रहा है आज, लगा चिराग पर लगा। ये चिराग दौड़ो। अबे रुक बे। अबे सुन साले। अभी क्या सुनूं, गान फटी पड़ी है यहाँ पे। भाई मेरा बाप मुझे नंगा दौड़ा के मारेगा। भोसड़ी के बोला था मत कर, नहीं, लेकिन कीड़ा है। भाई तू नहीं जानता मेरे बाप को, मैं ना घर छोड़ दूंगा। हाँ? मैं शहर छोड़ दूंगा, मैं दुनिया छोड़ दे रहा हूँ अबे भाई। चूतिया रुक, 10,000 हैं, 10 लाख नहीं। तेरा भाई कुछ करता है, रुक। ए चुतिया, तू क्या करेगा साले? खुद बैंक से 100 रुपए निकाल के जिंदा है। गांडू बोला था अपनी औकात से बाहर की लड़की मत पटा, लंगोट पे काबू रख चूतिए। ए तू औकात की बात मत कर, तू तो तेरी औकात वाली भी नहीं पटा पाया। फसल मत हो, अगर तनु मेरी गर्लफ्रेंड होती ना तो मैं बताता औरत जात पे कैसे काबू होता है। हाँ? तू तनु पे काबू करेगा? ओ हाँ अभी समझ आया, तूने ही कुछ जादू किया होगा। पागल है क्या बे? ताकि मैं ये मैच हार जाऊं और मेरा और तनु का ब्रेकअप हो जाए। अबे चूतिए, बंगाली तो तू है, मैं क्यों जादू करूंगा उस पे? क्या लौड़े जात पे जाता है। And the finger goes up again. In the air, it's back-to-back wickets. Can you believe this? India have Sri Lanka down, 4 wickets down, and as Sri Lanka goes first ball, Siraj is on a hat-trick. ए क्या हिरून की तरह चल रहा है? कहाँ था? अरे वो मैं अरे वो सब छोड़ भाई, चिराग क्या तोड़ रहा है भाई, मेडिन पे मेडिन, विकेट पे विकेट। हैट्रिक का चांस है, 1 का 5 का भाव है। मैं तो बोलता हूँ दोनों भाई मिलके लगाते हैं और लखपति होके निकलते हैं। एक मिनट, तूने अभी तो बैट लगाई थी और तू हार गया था। ए, कितना माल फूक है? तुम दोनों क्या लगा के रखा है? तूने रे डर क्या नौटंकी लगा रखी है? कुछ नहीं, कुछ जल्दी, नहीं। टाइम खोटी करने का हाँ नहीं, भैया। समझे ना?
जाता है, मैं दुनिया छोड़ दे रहा हूँ भाई। लगा दूं? बाहर निकाल दो। टाइम खोटी करने का नहीं, टाइम खोटी करने का नहीं। क्या? जल्दी डिसाइड कर। हाँ भाई, बस लगा रहे बस। हाँ बस लगा रहे भाई। तुझे पता है अभी मैं यहाँ से पैसे जीत के तनु के लिए ना अरमानी का बैग लेकर आएगा। हाँ तुझे कैसे पता? बस गैस किया। अरे काफी अच्छा कैसे तेरा। अच्छा चल ये बता अभी विकेट हो गया या रन होगा? छक्का जाएगा यार। चल इतना भी अच्छा कैसे नहीं है तेरा। क्या डिसाइड किया दोनों ने? भाई चिराग के हैट्रिक में एक 10,000। राजू लिख इसका। ओके भाई। हाँ बोल। भाई चिराग के हैट्रिक में एक 10,000 लगा दो। ठीक है। लखपति होके निकलेंगे दोनों भाई यहाँ से। But he's playing one hell of an innings. What a shot! And the finger goes up again. In the air, it's back-to-back wickets. Can you believe this? कहाँ था तू? अरे कुछ काम था। अच्छा ठीक है वो सब। भाई चिराग ना क्या तोड़ रहा है भाई, मेड इन विकेट पे विकेट। अच्छा हाँ हैट्रिक पर है ना? हाँ मैं ना आज अपने सारे 10,000 इसी पे लगा रहा हूँ। मत लगा, हार जाएगा। और ये जो पैसे तेरे पास है ना, तेरे बाप ने दिए हैं बिजली के बिल के लिए। शर्म कर थोड़ी। तुझे कैसे पता? वो सब छोड़, तेरी समझ में नहीं आएगा। बता चक्के का भाव क्या है? चक्की का वो क्यों? राजू तुझे इसका नाम कैसे पता? 1 मिनट रुक। छक्के का भाव क्या है? छक्के का भाव? 1 मिनट। यार तू क्या कर रहा है? मिल जाएगा पेमेंट तेरा, बादशाह भाई के पास है। तू रुक जा। मुझे ये भी पता है जो तेरा भाई है ना, वो वहां से उठेगा, यहाँ आएगा और हम दोनों को डांटेगा। देख बोल। भाई वो 2 छोकरे लोग जो है, वो दो। हाँ हाँ बोल। वो छक्के का भाव पूछ रहे। छक्के का? तू रुक, मैं देखता हूँ। के लोग छक्के का भाव चाहिए? हाँ चाहिए। खेल कौन रहा है? मैं। पता है ना इसको, बादशाह का अड्डा है, गुलाम बनाकर घुमाऊंगा। तू चल। चिराग हैट्रिक पर है, फिर भी छक्के का भाव चाहिए? हाँ चाहिए। भाई मेरा भी छक्के पे। मेरा भी। भाई मेरा भी। मेरा भी। सबको छक्के पे लगाना है, पिटेंगे सारे। चल राजू। भाई 1 का 10 ना। छक्के का भाव 1 का 10 है। लगा दे। लगा दूं? क्या कर रहे तू? ये ले मेरी बाइक की चाबी, अपने बाप का बिजली का बिल और अपनी आइटम का बैग। चल। पता है ना बादशाह भाई का अड्डा है, पैर पड़ेगा तो भी पैसे वापस नहीं मिलेंगे। लगा दे। भाई क्या कर रहा है तू भाई? तू नहीं समझेगा, रुक जा। But he's playing one hell of an innings. What a shot! Flying it all the way. Left arm spinner, no second invitation needed. What a shot this is. भाई जीत गए। ए रुक जा, यहीं देख रहा है वो चूतिए। राजू थैंक यू भाई, आपका अड्डा हमारे लिए बहुत अरे, लकी है पागल भाई। का चूतिए। हम हर बार यहीं आएंगे भाई। अच्छा तू नहीं, ये ले। नेक्स्ट टाइम इधर दिखाई देने का नहीं, आएगा 1 पीस में, जाएगा कट पीस में। चल। जीत गए। तो ये बोल रहा है कि जब से तूने फूल सूंघा है
तू छींकता है और टाइम ट्रेवल कर लेता है। एक मिनट, करेक्शन। मैं टाइम में पीछे जाता हूँ, आगे नहीं। आगे क्यों नहीं जाता? वो क्या है ना, वो मुझे इंस्ट्रक्शन मैनुअल देना भूल गई। ओह, अबे चूतिया, मुझे क्या पता। अच्छा ठीक है। तू ये बता, ये फूल अगर मैं सूंघूं तो मैं भी टाइम टेबल करूंगा क्या? एक मिनट दिखा। अबे, ए। अरे रुक जा। आधा अधूरा टाइम टेबल करता है, आता नहीं है कुछ। बाप से सीख अभी। अब टेस्ट करते हैं। हाँ, कर। भाई साहब, एक कटर और चिली पाउडर ले आओ ना प्लीज। अब देख कैसे टाइम टेबल करते हैं। दिखा। थैंक यू सो मच। भाई, एक हफ्ता भर तो पीछे आए गए हो ना? पिछले हफ्ते भी हम लोग ये भी बैठे थे, तुझे पता? हाँ? हाँ, सही बोल रहा है। इधर आ। चूतिए, वहीं का वहीं है। टाइम ट्रैवल करेंगे। रख तो अपना फुलतुई का टाइम टेबल, मुझे नहीं करना। फिर फालतू में गांड में इतनी खुजली क्यों है? हो गया शौक पूरा? हाँ। बिल भर। बिल? भर। भाई साहब, अबे छपरी बैग ले रखा है, अरमानी का बॉक्स तो ले लेता। अबे ये एक होने का गिफ्ट है, जताना थोड़ी है। साले ठरकी। मेरे लिए? हाँ, बोल रहा था कि भाई वो तो तनु है। अबे हाँ, तू तो एक होने के चक्कर में था ना। ये तो 1 और 1 11 हो गए। मेरा दुबई में शो है, चलोगे मेरे साथ? डेफिनेटली। मुझे ना बस 1 वीक का टाइम दे दो। नेक्स्ट वीक आई बी विद यू। चलो बेबी, आई गॉटा गो। आई विल सी यू नेक्स्ट वीक। ऑलराइट, बाय। बाय। अरे देख उसको कैसे गले लगा रही है। मुझे तो हाथ भी लगाने नहीं देती। अरमानी का बैग देने जा रहा था ना, देख किसी और के अरमान ठंडे कर रही है। अबे हट बे, इसकी तो मैं आज। चलो। ओह शिट। रोहन, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? मेरा छोरो, तुम बोलो, तुम उसके साथ क्या कर रही थी? अरे वो ना मेरे आंख में कुछ चला गया था, उसने निकाल दिया। क्या निकाला? शर्म हया या दोनों? What do you mean? He was just helping me. इसकी एक्सेंट की तरह ना इसकी बातें भी नकली हैं। बहुत तेज है। चल रोहन। Oh please, एटलीस्ट मैं तुम्हारी तरह ना ATM से 20-20 रुपया नहीं निकालती। So down market. समझा ले इसे, बहुत पर्सनल हो रही है। बहुत तो खराबा हो जाएगा। तो क्या? हाँ, what will you do? तू रुक जा। तनु, मैं तुम्हारे लिए अरमानी का बैग लेके आया हूँ और तुम यहाँ वहाँ मुंह मार रही हो। What's Mumar? I only know Neymar. He's so hot. He means you're cheating on him, you gold digger. इसमें भी छूट? तूने तो बोला था तू बैंक में काम करती है। ये सोना खोदने का काम कब से चालू करी? अरे नर्सरी फेल, मैं बात कर रहा हूँ। And anyways, वो बैग ना तुम वापस कर दो। He gave me Gucci. सही से देख, नकली होगा। तेरे जैसे टुच्ची को गुच्ची कौन देगा? रोहन, तुम ना अपने दोस्त को समझा दो, वरना इसका मुंह तोड़ दूंगी मैं। And we're breaking up. It's over. क्या मैच चल रहा है? क्या ओवर बोल रही है? बोला था ना मैंने तुझे, बहुत तेज है, बहुत हरामी है, कमीनी है, इसका यकीन मत करना। How dare you? तुमने मुझे गाली दी? गाली कब दी? How dare you? मेरे दोस्त को मारती है? I think you broke my arm. ओए, क्या कर रहा है? लड़की को मारता है? अबे पीछे हो, चल बनवाऊं तुझे हीरो। बोला था ना, बहुत चालाक लड़की, देख कैसे नाटक कर रही है। भाई पीछे। क्या पीछे? पीछे देख। बहुत गर्मी है तेरे में, हीरो बनता है? दिखाता हूँ तुझे हीरो बनना क्या होता है। Serves you right. अरे जल्दी छींक मार। अबे गांडू, मेरे हाथ में थोड़ी है। जल्दी नाक से छींक निकाल, वरना कान से खून निकाल देंगे। पकड़ो सालों को। भाई मैं नहीं मरने
एनर्जी के लिए मिर्ची लेती ये ले। ए रुक जा रुक जा रुक जा, उधर से नहीं, रुक जा। ए अरे वो शॉर्टकट है रे। मेरे पास उससे अच्छा शॉर्टकट है, आजा। ए कुछ देखा ना तूने? क्या देखा? बोल ना भाई, क्या देखा? बोल बोल। स्कीम ये देखा तूने? मारा, बहुत मारा। किसने? लोगों ने मारा। लोगों ने क्यों मारा? क्योंकि तूने तनु को मारा। मैंने तनु को क्यों मारा? क्योंकि तनु ने मुझे मारा। तनु ने तुझे मारा? अरे इसकी माचेर ए, झोल। कहाँ जा रहा है? वो इतनी अच्छी नहीं उसके लिए हम मार खाएं। साला फूल तो तूने भी सूंघा था, तू तो टाइम में पीछे नहीं गया। साली रेसिस चुरे लोगी शायद, गोरे लोगों को पावर देके जाती है, हम कालों की इज्जत ही गए वैसे भी। साले यह मेरी गांड फटी हुई तुझे मजाक सूझ रहा है? आज टाइम में पीछे जा रहा हूँ, कल पता नहीं क्या हो जाए। और वैसे भी जब मैं इस्तेमाल करता हूँ ना पावर, हम दोनों की पिटाई होती है। अरे भाई भूल गया तू? बादशाह भाई के वहाँ पे तो तेरे टैलेंट से 1 लाख रुपए नहीं जीते थे। ओ भाई ओ भाई। क्या हो तुझे अब? भाई ये पास्ट की पिटाई का दर्द फ्यूचर में भी होता है क्या? साले ये पिटाई का दर्द नहीं, हरामखोरी का दर्द है। कुछ काम धंधा ढूंढ। भाई धंधा तो तेरे भाई ने ऐसा ढूंढा है कि दोनों भाई 1 महीने में लखपति। अच्छा क्या है बता जरा। हाँ देख भाई, तेरे भाई को जुआ, सट्टा, मटका, बैटिंग हर चीज का हुनर है। वाह वाह वाह, क्या रेज़्यूमे है तेरा। 2 मिनट चुप हो ले, सुन ले। बोल। तेरे भाई को जुआ, सट्टा, मटका, बैटिंग हर चीज का हुनर है। तो हम ये जहां भी होता है वहां जाएंगे और सारा पैसा लगा देंगे। जीते तो जीते, अगर हार भी गए तो। साले ये जीतने की स्कीम है क्या बर्बाद होने की स्कीम है? अबे ओ 9 to 5, 2 मिनट चोच बंद करके सुन ले। हम लोग जाएंगे, सारा पैसा लगा देंगे। जीत गए तो जीत गए, अगर हार भी गए तो तू सीखना, पीछे चले जाना, वापस आके मुझे बता देना किस पे लगाना है। अरे हारने का तो कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। नहीं यार, साला मैं जब भी इस्तेमाल करता हूँ ना इस पावर को, हम दोनों की पिटाई होती है। अबे साले तुम गरीबों को ये अमीरी के आइडियाज अच्छे नहीं लगते। कौन है भाई ये? साले ये फोन तुझे इस गरीब ने दिया है, भूल जा। तू तो बुरा मान गया भाई। अच्छा ठीक है सुन 1 महीना नहीं, 1 हफ्ता सुन। तेरे सारे EMIs खत्म, मेरे सारे कर्जे उतर जाएंगे और उसके बाद तेरा भाई तुझे iPhone 18 गिफ्ट करेगा। 1 हफ्ता? 1 हफ्ता, बस 1 हफ्ता। चल iPhone 18 के तेरा बाप बना रहा है अभी है? चल चल। मैं वॉशरूम जा रहा हूँ। ठीक है। दीदी खाना बन गया? हाँ बन गया। कैसी हो आप? सही। और घर पे सब सही? हाँ। अर्जुन भाई
कल कहाँ कहाँ बेटिंग लगाना है, चल डिस्कस कर लेते हैं। इधर तो मेरा रोज रखा था ना, तूने लिया क्या? नहीं, मैंने तो नहीं लिया। जैकेट में देख, नीचे गिरा क्या? नीचे नीचे, तू उधर देख। हाँ? मैं नीचे देखता हूँ। मिला? नहीं मिला। मिला क्या? नहीं। भाई रोज ढूंढ, नहीं तो बिजनेस प्लान के लौड़े लग जाएंगे। सोचने दे मुझे। अरे पावर तो अभी होगी ना तेरे पास? छींक छींक छींक। ट्राई करता हूँ, रुक जा। ए मिर्ची मिर्ची सूंघ ले। अबे चूती, हर वक्त मिर्ची डालेगा क्या? कुछ हुआ? कुछ हुआ? कुछ हुआ? नहीं, कुछ नहीं हुआ, रुक जा। दोबारा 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 दोबारा। हुआ? कुछ हुआ? अबे तेरी मनोज शक्ल अब भी मेरे सामने है। ये साले तुम 9 to 5 वाले लोगों को कुछ भी देना बेकार ही है। दे इधर। Excuse me. ये आपका फूल गिर गया था। वैसे बहाना तो अच्छा है फूल देकर लड़कियों से बात करने का। आप मुझे गलत समझ रही है, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। वैसे समझ तो मैं सब सही रही हूँ, पर आज नहीं, फिर कभी।